फ्रेंड ये आप देख सकते हैं रॉयल एनफील्ड बुलेट 350 है। इसमें ये आवाज़ आ रही थी, इसकी सेल्फ की बैरिंग की आवाज़ थी, ये टूट गया था इसमें। ये आप देख सकते हैं इसका बैरिंग का स्प्रिंग होता है, स्प्रिंग टूटने के बाद ये गोली सेल्फ के बनवे में टकराने लगती हैं यहाँ पे इसमें। ये आप देख सकते हैं ये दोनों आपस में कनेक्ट होती हैं, इसमें लगता है ये जाल इस प्रकार ये लगता है। इसका बैरिंग ख़राब हो गया था इसलिए इसमें आवाज़ आ रही थी। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड ये सेल्फ का बनवे है, इस प्रकार ये था, लेकिन ये बाहर निकल नहीं रहा था, ये पूरा बैठता है अंदर, ये निकल नहीं रहा था। तो हमने 8 नंबर के बोल्ट लगा के फुल टाइट करके ये टाइट कर लेंगे तब ये सेल्फ का बैरिंग लगता है इसमें। इसके ऊपर सेल्फ का बैरिंग लगेगा, ये आप देख सकते हैं सेल्फ का बैरिंग लग जाएगा तब ये ऊपर से लगेगा इस प्रकार। तो अपना बोल्ट टाइट करेंगे तब ये सेल्फ के बैरिंग पे जाके बोल्ट टेकेंगे, तब ये अपना बाहर आ जाएगा आराम से निकल के। अगर किसी प्रकार ये वैसे तो आराम से निकल जाता है हर बोल्ट में, लेकिन इसमें नहीं निकल रहा था। हमने 8 नंबर के यहाँ 2 बोल्ट होते हैं, 10 नंबर की चूड़ी होती है यहाँ, इसमें ये फुल टाइट करके ये पीछे को आ जाएगा अपने आप। मैं इसका सेल्फ का बैरिंग निकाल के इसमें बैरिंग नहीं डाल रहे हैं फ्रेंड, कस्टमर का बजट रहेंगे और आपको आवाज़ सुना के दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं फ्रेंड ये बाइक ठीक हुई है। इसका सेल्फ का बैरिंग बनवे में टकरा रहा था, उसका सेल्फ का बैरिंग ख़राब हो गया था, इसका स्प्रिंग टूट गई थी इसलिए इसमें आवाज़ आ रही थी। आप सबसे पहले सेल्फ का बनवे का बैरिंग चेक कर सकते हैं, इस प्रकार आवाज़ आती है। कहीं आप इंजन खोलने की सोचें क्रेंग क्रेंग आवाज़ कर रही है। चलिए फ्रेंड मिलते हैं किसी अगली नई वीडियो में अगले किसी नए टॉपिक के ऊपर। जब तक कि मेरे चैनल को लाइक कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए।